पेशेंट है भाई, क्या ना तेरा? विकास। ले भाई, यू विकास। ले भाइयों बहनों, मेरे प्यारे देशवासियों, हम विकास करेंगे हैं। यू है भाई विकास, जिसने सारे टोंदे भी यू डॉक्टर तो पाया है विकास के खासी हो रही भाई। जो कर किसान कार्ड बना रखे ना, किसानों की तर्ज पे कम ब्याज पे लोन दे रखा है किसानों को। इसी तरह छोटे व्यापारियों को, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री वालों को व्यापारी कार्ड बनाए जाए और उसी तर्ज पे कम ब्याज पे लोन उपलब्ध करवाया जाए। सर सारे भाइयों ने राम राम भाई, मैं हूँ तारा देसी पत्रकार धर्मू। अरे भाई हमने तरती जींद की मार्केट का नज़ारा दिखाया था कल, और वहाँ के तो हमने हालात देखे। और इस टाइम भाई हम रोहतक में, और ये जो है रोहतक की मोबाइल मार्केट है। तो हम देख सको हो पूरी तरह सन्नाटा। राम राम भाई, राम राम। तो मतलब पूरा सन्नाटा है। और भाई ये नगर निगम रोहतक के कर्मचारी ये भी भाई अपनी अपनी जो इनके वर्किंग स्टाइल है काम पर लग रहे हैं। और आप आड़े के जो दुकानदार हैं उनकी भी प्रतिक्रिया लेवांगे। और नगर निगम कर्मचारी प्रयास करेंगे ये करना आए हैं, ये मामला है। बने रहो संसार क्रांति के लिए, और वीडियो ना भाई ज़्यादा तो ज़्यादा शेयर कर दो। और आड़े के जो दुकानदार हैं उनकी समस्या क्या है वो पूछेंगे। राम राम भाई, राम राम। तो ये भाई मार्केट भीतर आ लिए हम, तो हम देख सको हो मतलब पूरी मार्केट बंद है। लेकिन हमने ऐसा लगा है कि जो दुकानदार हैं यानी कि मोबाइल ठीक करने वाले वह भी कितने कितने आसे पास हैं। मतलब बहुत बड़ी मार्केट है रोहतक की, या मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक की मार्केट है। तो इबिन का न्यू बिन बेरा पड़ता है, दुकानदार हैं गाहक हैं भी पूछेंगे इन पर क्यों करके मामला है। और फिर इनकी समस्या चाहे गाहक है चाहे दुकानदार है, दोनों की समस्या ले लेंगे। आज आप भाई हमारे दर्शक ने राम राम करते। राम राम जी, राम राम। थोड़े दूर दूर भी रहो भाई, एक दूसरे से कदे करंट लाग जाए ना हो, कोरोना हो जाए कदे। क्योंकि भाई देखो ऐसा है, सोशल डिस्टेंसिंग की अगर बात करा या नियम कायदे कानून जो बना रखे हैं उनका ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है। तो भाई तो हमने बताओ, दुकानदार हो ग्राहक हो? हम जी दुकानदार हैं सभी, यहाँ जितने भी ये सारे खड़े हैं इधर उधर, ये सारे दुकानदार हैं इस पूरी पालिका बाजार के। अच्छा हाँ जी। तो हमारा दुकानदार तो घर होने चाहिए, आज तो मार्केट बंद है नहीं। मार्केट यहाँ जी मार्केट हमारी जो हमारी दुकानें जो है ना 12 दिन खुलती हैं, और हमारे से 1 महीने का किराया लिया जा रहा है। सिर्फ इसी दौरान हम मार्केट में आते हैं, कुछ काम कर लें, इस चक्कर में हम अपना मार्केट में आगे कुछ ना कुछ काम कर लें। मेरा नाम मनोज है जी। मनोज भाई इसी बात नहीं है, जो जिनकी दुकान है जिन्हें किराए दे रखी है तो उन्हें इसी बात नहीं है, छूट तो दे रखी है कई जगह। हमने कल जींद की मार्केट का सर्वे भी दिखाया था। हमारी जो पालिका बाजार की दुकानें हैं यहाँ सारी दुकानें किराए पे हैं। सभी दुकानों का किराया 70-80 हज़ार रुपये है। और हम 12 दिन काम करके 70-80 हज़ार रुपये कैसे कमा लेंगे? मालिक को तो 70-80 हज़ार रुपये किराए से मतलब है हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। और ये सारे अपने दुकानदार भाई हैं। और कौन है बता में दुकानदार कौन है? तुम तो हो भी तो भाई घबराओ ना, जो जेन्युइन समस्या है तारी वो बताओ। हाँ भाई, क्या नाम था? लक्की भाई। लक्की भाई, क्या मामला, क्या समस्या आ रही है? ये समस्या है कि 12 दिन दुकान खुलेंगी और पूरे महीने का किराया देना पड़ेगा। सबसे बड़ी समस्या हमारी ये है। तो भाई कुल मिलाकर सीधी सी बात है, ये छोटे दुकानदार हैं जो भाई रोजगार के लिए जिन अपना स्वयं रोजगार, एक तरफ तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो कल का भाषण था, और उस भाषण में क्या बात कही थी भाई आत्मनिर्भर बनो। लेकिन भाई आत्मनिर्भर बनने की जब बात आवे है, जब स्वयं रोजगार की बात आवे है, तो भाई स्त्रियां चुकरियां नहीं देख लो तो हम तो काफ़ी बड़ी परेशानी है इस टाइम। भाई कारोबार तो ठप पड़े हैं। और भाई जो किराए पर दुकान जो इन्हें ले रखी है, जो दुकान मालिक हैं वो पूरा किराया मांगे हैं। तो भाई तब मिले को नहीं अपने दुकान मालिक का? भाई अभी तक तो कोई मीटिंग हुई नहीं। मीटिंग नहीं मिलोगे जीवे तो मेरा पटेगा नहीं, उसका मान जी। हाँ ये बात तो है। हाँ भाई तो कोई मानना को नहीं, बाकी मीटिंग कोई सा दुकानदार है जो मीटिंग हुई और मना कर दिया हो? सभी अभी तक यही कह रहे हैं जी कि मार्केट में जो थोड़े दूर दूर खड़े हो भाई, लो ना खड़े हो। अभी प्रॉपर तरीके से आगे नहीं आए हैं, बस ये बात आ रही है कि किराया लिया जाएगा। चलो ठीक है, अभी सुनवाई हो रही है अभी फिलहाल। यानी गंभीर समस्या का इसका भाई। तो कुल मिलाकर इस समस्या को अपन का इसका काफ़ी गंभीर समस्या है। और तक की मार्केट जो कि कुछ खास दुकान है जो खुली हैं, नहीं तो ज़्यादातर जो मोबाइल की मार्केट की अगर बात करें तो पूरी मार्केट इस टाइम सुनसान है। लेकिन इक्के दुक्के कितने की देशा भी लाग गए हैं, जो दुकानदार हैं वह बाहर खड़े हैं। न्यू सोचा भी कोई अगर आ जाए तो उसका मोबाइल ठीक कर दिहाड़ी बन जाए भाई आज की। कहने का मतलब यूँ है, बड़ी चुनौती है किराया दुकान का, और वो भी कम से कम 50 से 60 हज़ार रुपये किराया है, जिसको पुगाना बहुत मुश्किल काम, बहुत बड़ा काम है। भाई जो नगर निगम के अधिकारी उधर गए हैं तो उन्हें भी पूछेंगे भाई, और काम धंधा की भी पूछेंगे। आड़े के दुकानदार हैं जो क्या पोजीशन है,
हाँ जी, हमारे दर्शकों ने राम राम कर दो जी। राम राम जी, राम राम। आप गाहक हो कि दुकानदार हो? मैं दोनों चीज़ हूँ जी। दोनों चीज हो। तो आज कोई नहीं मना है। हाँ जी। बोला महाराज जी, बोला क्या नाम है? बोला बैंगन पूरी। बोला पूरी की पूरी और तरकारी की तरकारी है। अच्छा जी, तो हमारे दर्शकों ने राम राम कर दो जी। राम राम भाई, राम राम। किस डाल का काम आपका? काम फर्नीचर का? प्लास्टिक की कुर्सी बेचा, मेज माज बेचते हैं भाई। अच्छा, क्या पोजीशन है काम धंधे की? काम धंधे हफ्ते में 3 दिन खुले हैं दुकान। अच्छा, एक आधा कोई गाहक आ जाए भाई, रोटी पानी का गुजारा हो कोई जाए। डाल जिस दिन ऑर्डर देना हुआ है अगले दिन दुकान बंद हो जाए। ना गाहक बता रखा है अच्छा भाई, ये सोमवार बुधवार और शुक्रवार ना खुलेगी फर्नीचर की दुकान। अच्छा, गले उठा दो माल फिर हैं, बाट कौन देखते? ना अकेले ले जाए, अच्छा, ठीक चल रहा काम? वह गुजारा है। गुजारा है। हाँ अच्छा, दुकान किराए पे खुद की है? भाई, सरकार के किराए की है। सरकार की किराए की, तो किराए में कुछ छूट मिलेगी? भाई आज मांग करी है सरकार से, चिट्ठी लिखी है। लिख दी चिट्ठी। हाँ, चिट्ठी लिखी है और इन दुकानों के किराए माफ करे जाए, इन दुकानों के जो लॉकडाउन की अवधि में बिजली के बिल माफ करे जाए। यानी लव लेटर लिख दिया आपने? लव लेटर और भी अच्छा, जो कर किसान कार्ड बना रखे ना, किसानों की तर्ज पे कम ब्याज पे लोन दे रखा है किसानों को। इसी तरह छोटे व्यापारियों को, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री वालों को व्यापारी कार्ड बनाए जाए और उसी तर्ज पे कम ब्याज पे लोन उपलब्ध करवाया जाए सरकार द्वारा। ठीक बात। अच्छा, कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 लाख करोड़ की घोषणा करी है जो आर्थिक जो इस कोरोना संकट में, उसके बारे में क्या राय है आपकी? देखो जी, अभी घोषणा करी है लेकिन विस्तार से अभी तक नहीं पता, जानकारी नहीं आई वो पैसा कहाँ कहाँ खर्च होगा, किस लिए खर्च होगा। ठीक है, यानी कि सस्पेंस में है मामला। तो भाई कुल मिला के ये है कि व्यापारी वर्ग फिलहाल जो है असंतुष्ट सा दिखा, यानी कि पेटा नहीं भर रहा इनका। भाई मामला जो है, चाहे वो किराए की बात है, चाहे दुकानदारों की अपनी समस्या की बात है। और भाई राम राम धर्मो। हाँ, राम राम भाई, राम राम। ठीक है भाई। हाँ, बढ़िया भाई। कितना है दाम? हम साढ़े थे। अच्छा, लोगे तो है लॉकडाउन में बाहर की लिख रहे था। थोड़ा काम था। काम था को हवा लेना? ना ना, हवाले ठीक है भाई, काम सब तो करना जरूरी है। तो भाई कुल मिला के न्यू कहा कि रोहतक की मार्केट में मतलब जो है ना, दुकानदारों का प्रयास तो है कि भाई आड़े किसी तरह रौनक आवे। और भाई वो नगर निगम के कर्मचारी बिरन की तो लुक गए। तो मार्केट काफ़ी अच्छी है, लेकिन ग्राहक की अगर बात करा तो इन दुकानदार तो और पूछा भाई क्यों करके मामला है। हाँ जी, दुकानदार कितने हैं? आ जाओ जी और सीट पर आ जाओ। तो भाई ये रोहतक की कौन सी मार्केट है ये? पालिका बाजार। हमारे दर्शकों का राम राम कर दो जी। राम राम जी। आप लाइव जुड़ रहे हो इस टाइम संसार क्रांति के साथ। अच्छा जी। क्या नाम भाई जी आपका? दिनेश कुमार जी। दिनेश भाई ने बताओ, ये लॉकडाउन के दौरान कदे मतलब जो करो बंद बुझ नहीं आ गए, बिजली कदे आज कदे चली जावे, तो इस टाइम के पोजीशन है मार्केट की? मार्केट का के रुख है भाई, जिस तरह गाहक की है जो, उसकी क्या पोजीशन है? गाहक है जो थोड़ा डर डर के आ रहा है, अच्छा जी। लेकिन वो नहीं है जो पहले आ रहा था। लेकिन ठीक है, गाहक भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन जान है तो मोदी वाली बात, जान है सब कुछ है, नहीं तो कुछ नहीं है। तो पहले की जिस तरह पहले सेल होया करती उसी है, फर्क पड़ रहा है? दिन रात का फर्क है जी। दिन रात का पड़ेगा। अच्छा, दुकान किराए पर है गाहक की है? किराए पर है जी। तो किराया इब का दोगे कि क्यों कर है, रात मिलेगी क्यों करके मामला है? पता नहीं, जैसे सरकार करेगी उसके हिसाब से चलेंगे जी। अच्छा, मजबूर हैं जो मजबूर करेंगे। मजबूर है जैसे करेंगे, मजबूर तो नहीं है, सरकार भी अपनी तरीके से लोगों को बचा रही है, सरकार को घाटा हो रहा है। नहीं, एक तरफ तो मोदी जी जैसे अपील करे हैं भाई जो कर्मचारी उनको निकाला नहीं जावे, उनकी तनख्वाह नहीं रोकी जावे, तो इस डाल की आपने कोई अपील करी है भाई किराया ना लिया कोई जावे? भी है ऐसी, अगर मान लो किराए पे दुकान है, वो तनख्वाह नहीं दे पाओगा, या पर किराया भी देगा तनख्वाह कैसे दे पाओगा? बिल्कुल जी, मिलनी चाहिए। ठीक बात है। ठीक है जी। तो भाई कई डाल की समस्या, कई राय समस्या से व्यापारी वर्ग गुजरने लग रहा है इस टाइम। वहाँ पे आगे रुक गए भाई, वहाँ मिल गए नगर निगम कर्मचारी मिल गए भाई। अरे न पूछांगे क्यों करके मामला है, और यहाँ भी के पड़ताल करने आए हैं। तो हाँ, लाइव चल रहे भाई इस टाइम। हाँ, यहाँ आगे बिरन की तो लोग गए दिखे हैं। हाँ जी, नगर निगम कर्मचारी। पहले तो दर्शकों ने राम राम कर दे जी अपने। राम राम जी। हम कित लोग गए थे, मैं आगा मैं बाजे हम सभी दुकानों में घूम रहे हैं, अपने सभी ग्राहक उसका सैनिटाइज कराए और सोशल डिस्टेंस में रहे। नेतृत्व कौन कर रहे हैं आप लोगों का? हमारे एलओ साहब हैं। कहाँ है? सुरेंद्र गोयल ये नाम है? अभी ऑफिस में मीटिंग में है डीसी साहब के साथ। अच्छा अच्छा। तो किस तरह का क्या मिला था हमने एहतियात के तौर पर? जो सोशल डिस्टेंस का पालन नहीं कर रहा उनका तो चालान काटा जा रहा है। चलान बुक ले रहे हो? चालान बुक हमारे साथ है। बिल्कुल भैया, तो चलान काटने वाले हैं भाई। बिल्कुल। और ये गाड़ी तारी हमारी थोड़े हैं उनसे आ जाओ सीट पे। अंग्रेजी व जनरिक दवाई सरकारी मेडिकल। तो ये तो हम देख सको भाई नगर निगम की गाड़ी, और मतलब जो है पूरा मिशन पे है।
पूरा मिशन पे है और नगर निगम के जो कर्मचारी हैं वो लगातार निर्देश भी दे रहे हैं। किस डाल का निर्देश दे रहे हो जी आप? भाई हम ये निर्देश दे रहे हैं आप सभी को, भाई एक तो सोशल डिस्टेंस का विशेष तौर पर पालन करें, कम से कम 6 फीट का डिस्टेंस बनाए रखें, और एक ध्यान ये रखना है कि कोई भी व्यक्ति बिना मास्क और मास्क के अंदर दुकान के अंदर ना आए, ताकि किसी प्रकार को बीमारी का रूप धारण ना हो उसके। कितना ये चालान काटने का मामला चल रहा है? ये हम डेली के 8-10 चालान करते हैं और 10-15 को नोटिस देते हैं दुकानों को। टारगेट लेके चल रहे हो? नहीं, टारगेट नहीं है, जो भी किसी प्रकार का अगर अवैध रूप से हमने होता तो कार्रवाई करता है निगम प्रशासन। निगम प्रशासन पूरी मुस्तैदी से तैयार है। सहयोग की उम्मीद रखते हैं हम, ताकि हमारा सहयोग करे, सोशल डिस्टेंस में रहे और दुकान पे जाने से पहले हाथ सैनिटाइजर कराए। हमें अपना बचाव खुद करना है और सबका एक दूसरे का सहयोग के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। और मास्क लगा के निकले, बच्चों के साथ ना लेके निकले। यानी भाई हिदायत भी है, धमकी भी है, चालान भी है। धमकी को नहीं तो भाई कहने का मतलब ये है कि चालान भी काटे जा रहे हैं, सीधी सी बात है। तो भाई बात राजी खुशी मान जाएंगे तो बढ़िया है, लेकिन न्यू कैश कहाँ, काफ़ी बड़ी मशक्क़त करनी पड़ रही है प्रशासन को भी, और भाई चुनौती है दुकानदारों के लिए भी, और चुनौती है भाई आम आदमी के लिए भी। केवल भाषण तो पेट को नहीं भरता, इसमें कोई दो राय को नहीं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो भाषण है वो काफ़ी रोचक रहा है, बहुत बढ़िया भाषण था। और भाई 20 लाख करोड़ की अगर मदद की बात करें, कोरोना संकट काल में जो आर्थिक जो घोषणा करी है वो भी काफ़ी काबिल तारीफ है, लेकिन देखना ये होगा कि इसको कैसे लागू किया जाएगा, क्या रणनीति रहेगी। तो भाई हॉस्पिटल की बात करा तो ये हॉस्पिटल है मनचंदा चेस्ट केयर क्लिनिक। तो यहाँ मतलब हॉस्पिटल और जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो तो सुचारू रूप से चल रहे हैं। आप कस्टमर हो डॉक्टर हो जी? अच्छा, स्टाफ से हो जी। तो इवन बताओ जी, किस डाल के पेशेंट आ रहे हैं आपके पास? सिर्फ खांसी के और टीबी के जो मेन खांसी के? हाँ जी। वो बोले सारा रोड़ा खांसी का ही तो है, बुखार का नहीं है। बुखार के नहीं है। अच्छा, नहीं वो बताओ, ये खांसी उठते आते हैं लोग आप दो है, तो उसमें आपने देख दिया डर नहीं लगता कदे वो दूसरी खांसी हो कोरोना वाली? नहीं, हमारे पुराने पेशेंट आ रहे हैं, नए पेशेंट हम ले नहीं रहे। तो पुराने पेशेंट की क्या गारंटी है उसको कोरोना नहीं लेगा होगा? कोरोना नहीं लेकर हमारे गांव से आते नहीं है ना, हमारे शहर के हैं। शहर के? हाँ जी, बाहर से नहीं ले रहे हैं पेशेंट। अच्छा, कोई बाहर से नहीं ना, जो रजिस्टर्ड पेशेंट आपके उन्हीं को ले रहे हो? बस। तो कोई ऐसा कोई अगर संदिग्ध पेशेंट अगर आपके पास आता है उसके लिए क्या करो फिर एहतियात के तौर पर? हम बाहर से ही मेडिकल रेफर कर देंगे। अच्छा, हाँ जी। ये पेशेंट है भाई, क्या नाम था? विकास। ले भाई यू विकास, ले भाइयों बहनों, मेरे प्यारे देशवासियों, हम विकास करेंगे हैं। यू है भाई विकास, जिसने सारे टोंदे भी रहे, यू डॉक्टर को पाया है। विकास का खांसी हो रही भाई है? विकास का खांसी हो रही है। तो भैया विकास की खांसी क्यों कर ठीक होगी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो 20 लाख करोड़ की घोषणा करी है, तो उसके शायद उसका विकास की खांसी ठीक हो जाए। क्यों भाई? हो जाएगी हो जाएगी भाई। आप रहे तो होगी कि मैं करोड़ 2 करोड़ मंगाओ। अच्छा ये तो भाई, तो बात यह है भाई, करोड़ 2 करोड़ खत्म आने तो बात को नहीं बने, बात बनेगी देश का विकास तय, यानी कि प्रगति होगी जब जाके बात बनेगी। तो भाई इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। हमने ताती रोज तक की मार्केट के हालात दिखाए और नगर निगम कर्मचारी हैं जो उनकी कार्य प्रणाली भी दिखाई, भाई किस ढंग तक काम करने लग रहे हैं। चाहे वो चलान काटने की बात है तो चलान काटने में भी पाछे को नहीं, और निर्देश देने की बात है तो भाई निर्देश देने में भी पाछे को नहीं। हाँ भाई, कि मेरा क्या के इस पे अच्छा गाड़ी रोक का यहाँ पे। अच्छा, राम राम कर दो पहले। सारे भैया ने। अच्छा, कितना है भाई? शरत ला रही है भाई शर्त नहीं ला कर दे। दवाई वाली दुकान को आइयो बाहर। क्या बचा ले लाइव न्यूज़ तो बता दे। संसार क्रांति पर लाइव चल रहे भाई इस टाइम। भाई बढ़िया, आपने बचाव करो भाई। देखो हम तो जमींदार बालक, हम तो पहली बार रोहतक आए हैं, लॉकडाउन के लिए बचाओ भी मजबूरी मारना पड़ा। तो रोहतक हम पिकनिक मनाना आए हो? मजबूरी में कहने ला रहे, मजबूरी मारना पड़ा। बूढ़े दादा दादी उन खातर कूलर लेना रहे हैं, गर्मी में ज्यादा पहले अपने खेती बाड़ी में लड़ रहे थे। की सेवा बहुत जरूरी है। हाँ, तो गलोड़ काम तो भाई जसीद है, मजबूरी मारना पड़ा ना, हम आगे भी राजी नहीं आता अपने खेती कार में बढ़। ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, मजबूरी वाली अलग बात है, लेकिन भाई स्वादा में अगर कोई मार्केट में घूमा है, न्यू देखने में मार्केट में क्या चल रहा है, अर्थात हम देख सको मार्केट में काफ़ी भीड़ हो रही है। तो काफ़ी तो मेडिकल सेवाएं हैं जो वह तो लगातार चल रही हैं, लेकिन जो ज़रूरी सेवाएं। हाँ भाई, राम राम भाई। तो मेडिकल स्टोर है, तो पूछना क्यों क्या मामला चल रहा है। हमारे दर्शकों ने राम राम करते हैं। राम राम भाई साहब, सारे भैया ने राम राम। अच्छा, क्या नाम आपका? मेरा नाम गौरव। गौरव भाई भी नहीं बताओ, आपका दौर है, ज़्यादातर किस डाल की दवाई भी कहें? ज़्यादातर तो जी हमारे तो सारा ही काम सिविल पे डिपेंड है। तो जिस हिसाब से अभी
बाहर से आना जाना सबका बंद है, तो उस कारण से कोई दवाई कुछ नहीं बिक रही। सैनिटाइजर जो जरूर पब्लिक एहतियात जरूर ले रही है। अरे यहाँ हरियाणा वाले तो मास्क की बजाय डाठा मार ले हैं। डाठा मार ले तो वो भी बढ़िया बात है जी। मास्क क्यों बिका फिरता रहे? मास्क ना बिको, डाठा मार लो कि मैं तो करो, सेफ्टी जरूरी है। रुमाल बंद हूँ भाई। आप नहीं तो आपको तो हम खुद अपने तरफ से प्रोवाइड करवाएंगे। चलो धन्यवाद भाई। बाकी ये है, ध्यान रखो भाई। कोई नहीं, उन्होंने कहा हाथी की पाड़ में, हाथी की पाड़ में सबकी पाड़ है, तो सारे हैं क्या भाई। राम राम करते भाई। राम राम भाई, राम राम। तो क्या कहना चाहोगे दवाई जी? जो नगर निगम में जो किराए ले रहे हैं हमारी दुकान आगे, दुकान तो 5-6 घंटे खुले है और काम भी नहीं है, अस्पताल बंद है, तो ये हमारे किराए माफ होने चाहिए, नगर निगम के जो किराए है। यानी कि दवाई तो बिकती को नहीं, मार्जिन है को नहीं, दुकान का किराया क्यों कर लेगा? 10-10 हजार रुपये हर महीने का देना पड़ रहा है। तो जमा माफ होगा तो अपराध दे दोगे? जी सर, आधा कहोगे आधा दे देंगे, जमा कर दे तो और बढ़िया काम है। सारा मांगे सारा दे देंगे, डबल मांगे डबल दे देंगे। वो तो देना पड़ेगा ना, तो फिर ये दुकान बंद कर देंगे। बिल्कुल। फिर छोरा के खर्चे भी निकालने, हमने तो पूरी तनख्वाह दी है इनके, चाहे दुकान हाँ सब दी है, सबके दी है ना पूरी दी है, पूरी तनख्वाह दी है। तो भाई ठीक है, बढ़िया भाई। तो समस्या वाजिब है, समस्या जायज है, क्योंकि भाई जब व्यापारी नहीं होगा तो भाई किराया कितना पुगेगा? यह बहुत बड़ी समस्या है उस व्यापारी वर्ग के लिए, जिस व्यापारी वर्ग की बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में करी थी। भाई लोकल जो दुकानदार हैं उसका दम पे जो देश आज खड़ा है, और आज वो व्यापारी बड़ा परेशानी में है। भाई ये वो व्यापारी हैं जो टैक्स पे कर रहे हैं देश के लिए, आज वो परेशानी का दौर तक गुजर रहे हैं। तो भाई इनको राहत की जो बात है उसके लिए भाई इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, ताकि भाई से वो प्राइवेट दुकान जो किराए पे हैं या नगर निगम की हैं जो किराए पे चल रही हैं, उनका किराए में इनको राहत मिलनी जरूरी है। जिबे जाकर न्याय की बात होगी भाई। तो ठोको शेयर। मैं हूँ तारा देसी पत्रकार धर्मू। जय हरियाणा, जय भारत।